गाइस, अगर आपको लगता है ना कि यूट्यूबर बनना और शॉर्ट वीडियो बनाना बहुत आसान है, तब फिर आपने हमारी जिंदगी देखी कहाँ है। आपका क्या है, आपके सामने तो हमारा वीडियो जाता है, आप स्क्रॉल करके स्किप कर देते हो। पूरा दिन और रात निकल जाता है वीडियो बनाते बनाते। हम अपनी पढ़ाई छोड़कर वीडियो बनाते हैं, लेकिन बाद में पता चलता है वो वीडियो वायरल ही नहीं हुआ। और हमें उम्मीद क्या है, अगर आपके सामने मेरा वीडियो गया है तो कम से कम एक सब्सक्राइब तो करोगे।